તમામ રહસ્યોને પણ આ સભાને સંબોધી ઉજાગર કર્યા હતા જુનાગઢમાં સોના અને ચાંદીનાના દાગીનાની ખરીદી માટેનો વર્ષોથી વિશ્વસનીય સ્થળ એટલે જય ભવાની જવેલર્સ જ્યાં સ્ટાન્ડર્ડ બાવીસ કેરેટ હોલમાર્કવાળા સોના અને ચાંદીનાના દાગીનાનો છે વિશાળ એસી શોરૂમ શોરૂમની એક જ મુલાકાત આપ અમારા કાયમી ગ્રાહક બની જશો जय भवानी चवेलर्स चौकसी हीरालाल लाल मकन जी चौकसी बाजार जूनागढ़ मैंने जो कुछ मन से कहा वो भगवत भगवान की साक्षी में कसम खा के कहा और ये तक कहा था कि मेरी माँ का दूध लजेगा अगर मैं झूठ बोलूँगा तो जो भी बात मैंने कही उसमें कुछ भी असत्य नहीं कहा ये आज बहुत सारे जगह पर और मैं इस, इसकी वजह से सच्चे साधु के ऊपर छीकें उड़ रहे हैं क्योंकि ये झूठे नकली साधु जो बन के बैठे हुए हैं उनकी वजह से बहुत बड़ा दिक्कत हो रहा है मैं अपने गुरु अमृतगिरी महाराज के पास जो संस्कार लिया इतने अभूतपूर्व संस्कार उनके उनका जीवन ओलिया का था पर उसके बाद जो पंचगुरु में बने थे दूसरे कुछ साधु तो सेवा करो ये करो और सेवा करने में यही बातें आती थी कि धोती उठा के मालिश करो फलाना करो और ये गुरु की सेवा है और ये तो ऐसे कई गंदे काम होते थे जो एक बच्चे को नहीं पता होता है और ये साधु समाज में ऐसे बहुत सारे गड़बड़ हो रही है मैं तो ह्यूमन राइट right को कहूँगा कि आप थोड़ा सा अंदर झांक कर को देखो मैं पीएम साहब और सबको कहूँगा कि आप तहकीक़ात कराओ ये हरीगिरी और उनकी ज्ञान के आप तहकीक़ात कराओगे इस देश के सबसे बड़े कांड निकलेंगे साहब एक ये धर्म की जो भ्रष्ट व्यवस्था है वो उखाड़ के फेंकना चाहिए और जो अच्छी व्यवस्था जो शंकराचार्य जी ने सन्यास की परंपरा बताई जो हमारे सनातन की परंपरा है उस परंपरा का वापस फिर से शुद्धिकरण होना चाहिए व्यवस्था का और इसलिए मैंने आवाज़ उठाई है और ये मेरी एक की पीड़ा नहीं है ये सभी साधुओं की पीड़ा है और आजकल क्या हुआ है कि ज्ञान ना गुरु को है ना उस चेले को बता पा रहा है बच्चा होता है उसको साधु बना दिया जाता है उसके साथ जो हो रहा है उसको उसको समझाएगा कौन मैं तो कहता हूँ सरकार को कई कानून लाओ कानून लेकर क्या हो कि इस उम्र के बाद ही उसको सन्यास की दीक्षा देनी चाहिए तब तक वो सेवक भाव में रहे तब तक वो वैसा ही रहे चाहे वो कोई भी वस्त्र पहनता हो उसको पहनने दे ताकि कोई ये दिक्कत क्योंकि समाज भगवा पहन लेने के बाद तुरंत ही उसके ऊपर कैमरा लेकर बैठ जाता है गलतियाँ हो सकती है किसी से पर गुनाह कभी मैंने मेरी बात करूँगा मैं कि मैंने कभी गुनाह नहीं किया मैंने कभी पाप नहीं किया गलतियाँ तो बच्चा है तो बच्चे से कुछ भी गलतियाँ हो सकती है क्योंकि एक उम्र के पड़ाव से वो गुज़र रहा है पर पाप और गुनाह कभी नहीं किया जिसकी जिम्मेदारी लेकर के मैंने ये बात की थी और ये हो रहा है जो सच है સોના અને ચાંદીના દાગીનાને મહિલાઓનો છે શૃંગાર તો પુરુષો માટે છે માભો આકર્ષણ ડિઝાઇન અને વિશાળ રેન્જમાં સોના અને ચાંદીનાના દાગીના તેમજ સ્ટોલિંગ ચાંદીનાનો સ્પેશિયલ શોરૂમ હવે કેસો શહેરમાં તો દાગીનાની ખરીદી માટે આજે જ મુલાકાત લો એકલવ્ય જવેલર સોની બજાર કેશોર